A few moments later. तेरे घर मिले गुड गुड फाइनली जनाब मैं पहुंचा मिट्टी वाली जगह ते जिथा के मिट्टी लोड थी पे ट्रालियां ते अगते वेंदी पे सप्लाई थी के बठिया ते वेंदी पे भरा वास्ते वेंदी पई है इथा कर सारी अपनी गड्डी आई खड़ी तुसां को दिखाई है लोड थी गई मिट्टी दी ते भाई हुण गड्डी शिकी वाला देख सकते हो इस भाई दी गड्डी है पी अपनी ये सामने लोड थी पई है फ्रंट वाला लोड करेंदा पे इन्हां दुआ सलाम करना मिलदा है इन्हां नाल सलाम अलैकुम भाई हाल ठीक हो अपना नाम रसाओ च पहले ता मोहम्मद कासिम सिंह ये इन्हां दी गड्डी है पी सामने देख सकते हो ये भी भरा का काम करने बट्ठे वास्ते मिट्टी सप्लाई करने देने बट्ठा ते भी भरा वास्ते भी ऐसी क्या हिसाब नाल मिट्टी मिल वेंदी है 1500 पहुँच फ्रंट नाल मिट्टी नाल सारा सफर थोड़ा हो अच्छा जिन्हें कि रोड तक बट्टे तक कितने किलोमीटर इधर से आ रहे हो तकरीबन आधा किलोमीटर ज़्यादा किलोमीटर तक किलोमीटर के ऊपर रेट ज़्यादा इसलिए भी ये टाली लोड करें पेन देख सकते हो क्या तरीके मिट्टी लोड थी है फ्रंट नाल अच्छा सही लोड कर दी है भाईजान बारी ना बनाओ दुआ सलाम तो करो चाहिए वीडियो अच्छा सही हाँ मुलेर सर नाल आया तो सही गड्डी छेक पे मिट्टी लोड करके जितना के स्टेशन भरा वास्ते जितना कि मिट्टी लहावनी है इस स्कूल के सामने सरकारी स्कूल एक काले वाले का एक बस्ती है पे मैन इतना बड़े पिन प्लाट मोल इतना कर साको आके मिट्टी साड़ी ये खड़ी है गड्डी जना भरा सटन वास्ते दूसरी गड्डी आंदी पे सामने गड्डी चढ़ी क्या नहीं तू के जगह काफ़ी ऊंची है पे देख सकते बेटारा निशान और भाइयों ने ऊपर मोड़ काट के जनाब मार का रास्ता बढ़ने पे मिट्टी लावण वास्ते जगह बढ़ने पे देख सकते हो इट्टा वगैरह साइड तक करने पे भाइयों ने जनाब ड्राइवरी करने बैठने गड्डी पे बैठने अपनी गड्डी के उत्ते ते निवास करने पे गड्डी मिट्टी रासी की जगह बड़ी चुकी जगह मिट्टी लासी पिछते जवान कमाते पेन सिल्ला वगैरह जरा हटेंदे पेन रास्ता बनते बना गड्डी का भाइयों ने जनाब गड्डी के उत्ते बांधे पेन रास्ता बढ़ चुके पिछू ते गड्डी पिछते करेंदे पेन
जैक चलदा पे ट्राली दा मिट्टी लांदी पई है मिट्टी किस तरीके लांदी है इस जैक लगे होंदे वे सेंटर दे विच ट्राली दे विच देख सकते हो जगह पे जैक चलदा पे इस जनाब फाइनली मिट्टी लै चुकी है वे देख सकते वे ट्राली खाली थी कि हुण वाला दोबारा वे समोसा हूँ वड्डे दे विच जिस कर फ्रंट खड़े थिया मिट्टी लोड करने वास्ते घर रोटी खाने वास्ते गड्डी की ट्रेवलिंग मैं करना पिया वे Your feelings come and go, but I still love you so. There is nothing I won't do to make this dream come true. Darling, you can walk away, but I'll keep coming back to you. चलना पिया टूवेल सारी गड्डी में ठीक है पानी खत्म सुन पेंदे पे पानी है मेरा मुलेर नदीम भाईजान पेदा पे गड्डी में पानी माए वजा पानी पी के ना प्यास लगी हुई है ये सामने टूवेल चलता पे ये नाल मोटर लगी हुई है ये प्लेटें चलता पे सोलर प्लेटें नाल चलता पे देख सकते हो प्लेटें वो है वे पिया देहाती गाँव की जिंदगी का भी एक अपना मजा है पिया अपनी एंजॉय है भाई बड़ी खुशी महसूस होती जब इस इलाके बंदा आके वीडियो बनावे इस माहौल ही टाइम मैं ट्राली उत्ते खड़ा थी देख सकते वे मुलेर ने गड्डी चलाई वैन असा वेंदे पे मिट्टी वाली जगह से दोबारा मिट्टी भरने Coming back to you. Baby, why can't you sleep at night? Tell me lies, I just wanna know the truth. Do or die, is it me or is it you? You can say I haven't tried to cross this great divide. Your feelings come and go, but I still love you so. There is nothing I won't do to make this dream come true. Darling, you can walk away, but I'll keep coming back to you. Coming back to you.
ਗੱਡੀ ਅਸਲ ਲਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਰੈਂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੋਂ ਕਿ ਮਿੱਟੀ ਲੋਰ ਥੀ ਸੀ ਪਿੱਛੋਂ ਖੜਾ ਫਰੰਟ ਵਾਲਾ ਉਹ ਤਾਂ ਕੋਈ ਦਿਖਾਉਂਦਾ ਪਿਆ ਮਿੱਟੀ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ Baby, why can't you sleep at night? Tell me lies, I just wanna know the truth. ਸ਼ਿਵਰ ਫਰੰਟ ਵਾਲਾ ਉਹ ਇਹਦੇ ਤੇ ਉਹ ਪਿਸਤੇ ਗਿਆ ਖੜਾ ਵੇ ਇਹ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਮਿੱਟੀ ਘੀਲ ਕੇ ਆਂਦੇ ਇਹ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਟਾਲੀ ਵਿੱਚ ਪੈਂਦੇ ਕਾਫੀ ਸਫਰ You can say I haven't tried to cross this great divide. Your feelings come and go, but I still love you so. There is nothing I won't do to make this dream come true. Darling, you can walk away, but I keep coming back to you. जनाब दूजा ट्राले वाला भी आगे देखते पे हूँ रैंप ते गाड़ी ला रही है वे तो सर नेट ते चढ़ गए वाला ते बंदे हो क्या वजह तक पूरी दुनिया देख सी Back to you. But I keep coming back to you. Baby, why can't you sleep at night? Tell me lies, I just wanna know the truth. Do or die, is it me or is it you? You can say I haven't tried to cross this great divide. Your feelings come and go, but I still love you so. There is nothing I won't do to make this dream come true. साड़ी गाड़ी ठीक है लोड फ्रंट वाला कहते हैं कोई गाड़ी लोड करना वास्ते सामने त्रीजा Darling, you can walk away, but I keep coming back to you.
ਹੁਣ ਆ ਗਏ ਸਾਡੀ ਡਰਾਈਵਰੀ ਇਹ ਤੱਕ ਮੁਕੰਮਲ ਥी गई अब तो सारे को गड्डी वेंदी ना पई आई भाई हुन जरा ना गड्डी सीधी करा वाह भाई वाह जनाब जेरे प्लाट दे विच असां मिट्टी लैंदे खड़े आए ये प्लाट इस भाई दावे पिया ये भाई नाल मिलो अस्सलाम वालेकुम भाईजान वालेकुम सलाम। ठीक ठाक हो घन के देवे हैं पैसे सही प्लाट की दसे 12 लाख रुपए दा वाह भाई वाह साल दा टाइम है सही माशाल्लाह अल्लाह माशाल्लाह तबारो खैर तो दी के भरे सु पैसे माशाल्लाह सही पैसे भरे जवे सन ये है कि अपनी जमीन प्लाट अपनी बाड़वे सी पैसे लावे सन जी जी यार अच्छा कीते वे सही प्लाट मोल घन के देवे कौन भरा सट वेले पे है उनके कोल अच्छा वाला कीते वे साकू दे शे भरा वास्ते जी जी बड़ी मेहरबानी जनाब है जी सही ते अस तो भरा ला के देंदे पे हैं अब तक काम होवे रेत से 10 सिला का साकू दे ठीक है इंशाल्लाह सही है ना ओके थैंक यू शुक्रिया भाई हुन जनाब चले गए गड्डी छेक के मिट्टी दोबारा लोड करने वास्ते असा हुन वेंदे पे वापस घर ते ई जगह ते वीडियो बड़ा की थी काफ़ी सारे दोस्तों को दिखाई अच्छी लगी उसी ते असा हुन वेने अपने काम करने वास्ते भाई हुन गए अपना काम करने वास्ते जनाब सारी दी हमारे भाई दी यह रूटीन रहा वैसे इथों जरा चक्कर मिट्टी दे वो पूरे करे सन उनके बाद वाला वेसन पे बट्ठे ते वांच के सिला लोड करे सन पक्कियां सिला वो सप्लाई करा वेसन सारे तले जनाब होंडा 105 है पे मुलेर बैठे थे उत्ते के कमरे दे पे लो से हाले चलाई थी ताते साडे हाले चलाई थी ताते हाथ ताले वाला असा करंदे पे वीडियो एंड तो दोस्तों सारी वीडियो अच्छी लगी होसी पप्पू डोन साकू डोना ही सुनवाए अच्छी लगी चैनल सब्सक्राइब करें वीडियो लाइक करें मिलता है किसी और नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए खुदा हाफिज करता खुदा आदब चला मिलता है नवी वीडियो नाल भाई मिलने आए नमी भी तू नाल हां ठीक है खुदा आदब ओके बाय बाय